نصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم وعلى آله الطيبين الطاهرين المعتصمين وصحبه الكرام المتقين المنتجبين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى صدق الله مولانا العظيم محترم المقام مہمان خصوصی الشیخ السید ابو الہدیٰ محمد الیعقوبی الحسنی جملہ مشائخ عظام علماء کرام جملہ عاشقان مصطفیٰ اور حاضرین محفل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواتین و حضرات اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم اس مبارک رات میں جسے تاریخ انسانی کی سب سے بابرکت اور باعظمت رات بنایا گیا جو شب میلاد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے اس میں جمع اور مینار پاکستان کے سائے تلے سالانہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں منعقد ہونے والی کانفرنس میں عاشقوں کا آقا علیہ السلام کے غلاموں کا پاکستانیوں کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر مبارکباد کا مستحق ہے اور میں آپ کو صبح میلاد مصطفیٰ کی آمد قریب ہے اس کی مبارکباد پیش کروں گا. میں نے سورہ نجم کی پہلی آیہ کریمہ تلاوت کی ہے آج کے موضوع کے لیے. اس میں دو لفظ قابل توجہ ہے, روشن ستارے کی جب وہ نیچے اترا, یہ اس کا معروف ترجمہ اور آج کی موضوع میلاد کی مناسبت سے یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ آیت کریمہ میں لفظ النجم اس میں میلاد مصطفیٰ کا اشارہ اور اذا ہوا میں معراج مصطفیٰ کا اشارہ. ہم سیدنا امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالی عنہ کے بیان کردہ معنی سے شروع کرتے ہیں جسے امام قرطبی نے, امام بغوی نے, امام آلوسی نے, قاضی ثناء اللہ پانی پتی نے اور بے شمار ائمہ تفسیر نے روایت کی. امام جعفر الصادق فرماتے ہیں کہ اس آیہ کریمہ میں جو لفظ ون نجم کہا گیا, روشن ستارہ, اس سے مراد سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. لفظ نجم کے مختلف معانی, ایک معروف مرادی معنی تو آپ جان چکے کہ اس سے مراد روشن ستارہ, مگر اب ہم اس کی اصل معنوی تحقیق کی طرف آتے ہیں. نجم عربی زبان میں کئی معانی کے لیے
کئی مطالب کے لیے استعمال ہوتا ہے. سب سے پہلا معنی نجم کا اصل جڑ روٹ, جس کو اصل کہتے ہیں, روٹ کہتے ہیں, جڑ کہتے ہیں کسی بھی چیز. عربی زبان میں کہا جاتا ہے منجد میں النجم الاصل یقال هذا الحديث لا نجم له, جس حدیث کی یا روایت کی کوئی اصل نہ ہو, بنیاد روٹ نہ ہو, کہتے ہیں اس حدیث کی نجم کوئی نہیں, یعنی اصل نہیں. جس کام کی کوئی بنیاد اور اصل نہ ہو تو کہتے ہیں هذا الامر لا نجم له, اس کام کی کوئی نجم کوئی اصل نہیں, جڑ اور بنیاد نہیں. یہ نجم کا ایک معنی ہے. پہلے میں چار معنی بیان کروں اور پھر آپ کو ان معنی کا اطلاق سمجھاؤں. تو لفظ نجم کا ایک معنی آپ سمجھ گئے کہ یہ کہتے ہیں اصل کو, جڑ کو. اور اصل اور جڑ وہ شے ہوتی ہے جس سے کسی بھی چیز کی ابتدا ہوتی ہے, آغاز ہوتا ہے, وہ ہر شے کی بنیاد ہوتی ہے. دوسرا معنی نجم کا ہے النبت, چھوٹے نباتات. وہ سب چھوٹے چھوٹے پودے نباتات جن کا تنا نہیں ہوتا, کسی بھی درخت کی ابتدا جب ہوتی ہے تو وہ نبات کی شکل میں ہوتی ہے. چھوٹی سی سبزی اگتی ہے, کیاری چھوٹی سی بنتی ہے, ایک کلی سی پھوٹتی ہے اور رفتہ رفتہ وہ جوان ہو کے درخت میں بدلتی ہے. قرآن مجید نے کہا ون نجم و شجر یسجدان, کہ نباتات اور درخت سب اللہ کے حکم کے مطیع, اللہ کے فرما بردار ہیں. تو آپ نے دیکھا یہاں نجم کا لفظ ستارہ کے معنی میں استعمال نہیں ہوا, استعمال ہوا شجر درخت جو تنے والا ہو, اور نجم نباتات پودے جو بڑے اونچے تنے کے بغیر زمین پر. دو معنی ہو گئے. تیسرا معنی نجم کا, نجم گھاس کو بھی کہتے ہیں. گھاس مالی گھاس لگاتا ہے اور وہ پھیلتی چلی جاتی ہے, اس گھاس کو بھی عربی میں نجم کہا جاتا ہے. اور چوتھا معنی نجم کا, چشمہ جس جگہ سے پھوٹتا ہے اور دریا جس جگہ سے پھوٹ کر آگے چلتا ہے, اس منبع کو, چشمہ یا دریا پھوٹنے کی جگہ کو بھی نجم کہتے ہیں. پھر وہ دریا اور چشمہ پھوٹ کر آگے پھیلتا چلا جاتا ہے. عربی زبان میں اس کو بھی نجم کہتے ہیں. جتنے معانی میں نے بیان کیے یہ المنجد میں, لسان العرب میں, قاموس میں اور لغت کی تمام بڑی بڑی کتابوں میں موجود ہیں. میں نے تو ان سے صرف تحقیق آپ کے سامنے پیش کر دی. جب آپ چار معانی نجم کے سمجھ گئے, اب آئیے اصل مراد کی طرف. اور اس آیت کریمہ کے حوالے سے امام جعفر الصادق نے فرمایا کہ نجم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. نجم کون ہے؟ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. جب نجم سے مراد ذات مصطفیٰ ہوئی اور نجم کے معنی لٹریری میننگ, ایٹیمولوجیکل میننگ, لغت کے اس کی تحقیقی معنی وہ چار بیان ہوئے, تو آئیے اب ایک ایک کر کے اس معنی کے اطلاق کا, اپلیکیشن کا جائزہ لیتے ہیں کہ ان لغوی معنی کا تعلق اصل مراد سے کیا. اگر نجم سے مراد جڑ ہے, اگر نجم سے مراد نباتات پودا ہے, اگر نجم سے مراد گھاس ہے,
और अगर नजम से मुराद चश्मा और दरिया फूटने की जगह है तो फिर नजम का लफ्ज जाते मुस्तफा के लिए किस माना में इस्तेमाल है? ये वो बुनियादी चीज है। तो अल्लाह पाक ने फरमाया वन नजम, कसम है नजम की जो जात मुस्तफा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और नजम जात मुस्तफा को कहकर अल्लाह तबारक व तआला ने ये बुनियाद बयान फरमा दी कि जिस तरह नजम हर चीज की असल को कहते, हर चीज की जड़ को कहते, तो मेरे हबीब मैंने तुझे नजम की शान अता की है कि तू सारी कायनात की असल है। मैंने तुझे नजम कायनात बनाया। मेरे हबीब मैंने आपको नजम खलायक बनाया। मैंने आपको नजम अर्जो समा बनाया। मैंने आपको नजम कुल खल्क बनाया। ये सारी कायनात, ये अर्श, ये फर्श, ये लौह, ये कलम, ये जमीन, ये आसमान, ये हवाएं, ये फिजाएं, ये दरिया, ये समंदर, ये शर्क, ये गर्ब, ये शिमाल, ये जनूब, ये तहत, ये फौक, ये जो कुछ मैंने कायनात में बनाया है, खा उसका ताल्लुक आलम बाला से है, खा उसका ताल्लुक आलम पस्त से है, खा वो आलम शजर व हजर से है, खा वो आलम जिन से है, खा वो आलम इंस से है, खा वो आलम मलाइक से है। मेरे महबूब ये सारी मखलूकात तने की तरह बनी, शाखों की तरह बनी, फलों की तरह बनी, पत्तों की तरह बनी, सब कुछ बाद में बना, और सारी कायनात की असल, सारी कायनात की जड़ और सारी कायनात की बुनियाद जिसकी जात से मैंने हर शय की इब्तिदा की वो वजूद मुस्तफा है। और फिर अल्लाह पाक ने नजम को मुतलक रखा, मुकय्यद नहीं किया, यानी ये नहीं कहा कि फुलां शय का नजम, जमी का नजम, बशरों और इंसानों का नजम, मलाइका का नजम, मादा का नजम, रूह का नजम, नूर का नजम। अल्लाह पाक ने नजम को मुकय्यद नहीं किया, इजाफत नहीं की, बल्कि मुतलक रखा। अरबी का कायदा है अल मुतलक यजरी अला इतलाकी, जो मुतलक एब्सोल्यूट होता है वो एब्सोल्यूट ही रहता है, क्वालिफाई नहीं होता, उसे महदूद नहीं किया जाता। अगर नजम की इजाफत आ जाती तो हुजूर उस मखलूक के खास हिस्से की असल हो जाते। अल्लाह ने फरमाया कि महबूब आपको नजम बिला इजाफत किया, नजम बिला कैद किया, फकत वन नजम, मुतलकन नजम है, जिसका मतलब है कि हुजूर कायनात और मखलूकात में जो कुछ है हर शय की असल मुस्तफा है, और सारी कायनात उस मुस्तफा की फरा। दूसरा माना नजम का जैसे मैंने अर्ज किया वो है नबात, व नजम व शजर व यस्तुदा। अब नबात क्या होता है? नबात भी पौधे की वो शक्ल होती है जिसे अभी तना नहीं मिला होता। तो हुजूर को नजम कहा है, शजर नहीं कहा। शजर असल नहीं होता, शजर उस असल से पौधे से निकलकर बाद की शक्ल होती है। जब आप बीज बोते हैं, माली बीज बोता है, पानी देता है, तो इब्तदाई शक्ल जो निकलती है वो तो नबात है, वो नजम, वो बढ़ते बढ़ते वो बाद में दरख्त बनती है, तने बनते हैं, उस पर शाखें बनती हैं, पत्ते लगते हैं, फल लगते हैं, फूल लगते हैं, तो सारा दरख्त बाद में वजूद में आता है। और वो दरख्त निकलता किससे है? उस इब्तदाई हालत से जिसको नजम कहा जाता है। तो अल्लाह पाक ने फरमाया वन नजम, कसम है महबूब, ये जो शजर तखलीक है,
ये जो क्रिएशन का दरख्त है, ट्री ऑफ क्रिएशन, ट्री ऑफ क्रिएशन, मेरे महबूब आपको मैंने रूट बनाया है, नज्म बनाया है शजर तखलीक का, सारी मखलूकात में किसी को तना का दर्जा दिया, किसी को शाख का दर्जा दिया, किसी को पत्ते बनाया, कोई फल बना, कोई फूल बना, कोई साया बना। दरख्त तखलीक की हर शय बाद में बनी, मगर कायनात की सबसे पहला वजूद जो अदम से बाहर आया मुस्तफा वो तेरी जात। फिर मैंने अर्ज किया कि नजम नब नब घास को भी कहते हैं। किसे कहते हैं? घास को। अब इस माना का इतलाक क्या है, बड़े गौर से समझे। घास हर पौधा अगर एक दरख्त लगाएंगे तो एक ही दरख्त उगेगा। अगर आप आम का दरख्त लगा दे माली एक गुठली तो एक ही दरख्त उगेगा, दो नहीं हो सकते। सेब का दरख्त लगाएगा माली तो एक ही दरख्त उगेगा, आप समझ रही हैं बात को, दो नहीं उगेंगे। जो दरख्त जो पौधा दुनिया का माली लगा ले, एक पौधे से एक ही दरख्त होता है, एक से दो नहीं बनते। इस कायनात नबातात में सिर्फ एक चीज है घास, कि माली घास एक जगह लगाता है फिर उसे बहुत सी जगहों पर लगाने की जरूरत नहीं होती, वो घास फैलती चली जाती है, जड़ें पकड़ती चली जाती है। और एक जगह माली का घास का पौधा लगाया हुआ रफ्ता रफ्ता फैल के पूरी क्यारी को भर देता है, जहां तक चाहता है फैलाता चला जाता है। फरमाया महबूब तेरी शान नजम की है कि इस कायनात के माली, इस कायनात के माली ने, रब्बे कायनात ने तेरे नूर का एक पौधा लगाया। अदम था, कुछ न था, खुदा था और खुदा के सिवा कुछ न था, खल्क न थी, लोहो कलम न था, जिन्नो मलाइक न थे, हर चीज अदम के अंधेरे में थी। इस कायनात के माली ने एक पौधा लगाया और वो पौधा नूर मुस्तफा का था। उसके बाद फिर कोई और पौधा लगाने की जरूरत न पड़ी। उस नूरे मुस्तफा के पौधे को लगाकर कायनात का माली तुझे फैलाता गया और तुझी से लौ भी बनती गई, कलम बनता गया, फैलकर तुझी से अर्श निकला, तुझी से फर्श निकला, तुझी से अर्श जो समा निकली। तो महबूब तुझे नजम की तरह एक तेरे नूर का पौधा लगाया और तुझसे फैलकर सारी कायनात। नारे तकबीर, नारे रिसालत, आमद मुस्तफा, मरहबा। फिर चौथा माना मैंने बयान किया इब्न मंजूर की लिसान अल अरब, वो है जहां से चश्मा फूटे, जहां से दरिया फूटे, उसको नजम कहते हैं। अब फरमाया महबूब तू नजम है, तू नजम है, इसका मतलब यह है कि जितनी सराबी इस कायनात में हुई है उसकी असल मंबा तू है। सारे चश्मे तेरे नूर से खुलते, सारे दरिया तेरे नूर से निकले, सारे समंदर तेरे नूर से निकले, मखलूकात के सारे वजूद तेरे मंबा नूर से निकले हैं। गोया हुजूर की जात अकदस को रब ने नजम बनाकर एक ऐसा मंबा बनाया कि लोगों कायनात में जितनी हरियाली नजर आ रही है, जितनी सैराबी नजर आ रही है, ये सारी हरियाली सारी सैराबी बरकत है मंबा नूर मुस्तफा। फिर इरशाद फरमाया पांचवा दर्जा के महबूब तू उम्मी है, तू बोलिए बोलिए फरमाया अल्लज़ीन यत्तबिउन अर्रसूलन नबियल उम्मी, जो लोग उस रसूल की इत्तेबा करते हैं जो नबी ये उम्मी। फरमाया फआमिनू बिल्लाहि व रसूलिहि नबियल उम्मी, सो तुम अल्लाह पर ईमान लाओ और उस रसूल पर ईमान लाओ जो नबी ये उम्मी है। अब नबी ये उम्मी आका अलैहि सलाम का लकब, कुरान का तर्जमा करने वाले, तफसीरें लिखने वाले,
कुरान के दर्श देने वाले और कुरान के फिक्र की इशाद करने वाले, बिलउमूम उनकी निगाह लफ्ज उम्मी पर जब पड़ी तो सिवाय इसके कि कहीं से पढ़े नहीं किसी ने माज़अल्लाह अपनी जहालत की वजह से अनपढ़ कह दिया, जुल्म किया, कुफ्र किया, बद्दयानती की, गुस्ताखी की, ये एक बात हो गई। जो गुस्ताखी से बचे उनकी निगाह यहां तक पहुंची कि अल्लाह के सिवा किसी और से नहीं पढ़े, अल्लाह के सिवा किसी मदरसा से और किसी उस्ताद से नहीं पढ़े। लेकिन अजीजाने मोहतरम, मैं आज आपको ये बताना चाहता हूँ कि लफ्ज उम्मी जब पढ़े तो सिर्फ पढ़ने और न पढ़ने के घेरे में न रहा करें, इससे आगे भी कायनात, इससे आगे भी कुछ कायनात। अल्लाह ने फरमाया, महबूब तुझे नबी ये उम्मी बनाया, उम्मी उम से उम्मी उम से है। उम अरबी जुबान में असल और जड़ को कहते हैं, अरबी जुबान में असल और जड़ को कहते हैं। माँ को भी अरबी में उम कहते हैं और इसलिए कहते हैं माँ को उम कि सारी औलाद उसके पेट से जन्म लेती है, क्योंकि औलाद उसके पेट से जन्म लेती है इसलिए वो उम है। وَيُقَالُ لِكُلِّ مَا كَانَ أَصْلًا لِوُجُودِ شَيْءٍ مَبْدَأُ كُلِّ شَيْءٍ أُمٌّ, हर शय का مبدا रूट उसको उम कहते हैं, कायदा है। ये बात आप समझ गए। अब मैं इसकी मिसाल देता हूं। कुरान मजीद ने लौह महफूज को उम्मुल किताब कहा, क्या कहा, फरमाया यमहु अल्लाह मा यशा व युसबित व इंदहु उम्मुल किताब, अल्लाह के पास उम्मुल किताब यानी लौहे महफूज है, अल्लाह के पास उम्मुल किताब लौहे महफूज है और लौहे महफूज को उम्मुल किताब इसलिए कहा कि सारे इल्म लौहे महफूज से निकले, हत्ता के कुरान भी लौहे महफूज से निकाला गया और बैतुल इज्जत पर पहुंचाया गया, वहां से जमीन पर उतारा गया। तो चूंकि सारे इल्म उम्मुल किताब से निकले हैं इसलिए उसको हर इल्म की माँ, हर इल्म की असल, हर इल्म की जड़ उम्मुल किताब कहते हैं। अल्लाह पाक ने फरमाया इन्नहु फी उम्मिल किताब लदैना लअलीजुन हकीम, तो लौहे महफूज को उम्मुल किताब था। इमाम राग़िब इस्फ़हानी कहते हैं क्यों, अल उलूम कुल्लुहा मुतवल्लदतुन मिन, इसलिए कि सारे के सारे इल्म लौहे महफूज से पैदा हुए, लौहे महफूज में से निकले हैं इसलिए उसको उम्मुल किताब कहा जाता है। ये बात समझ गए। अब एक दूसरी मिसाल सुनिए, सूरह फातिहा उसको उम्मुल कुरान कहते हैं, क्या कहते हैं, इसलिए कि वो पहली सूरत है कुरान की। जब आप कुरान खोलते हैं तो कुरान की इब्तिदा सूरह फातिहा से होती है, जहां से कुरान की इब्तिदा होती है उस सूरत को उम्मुल कुरान कहा। अब बात को समझ गया ना, उम्मुल कुरान यानी जड़, जहां से इब्तिदा होगी कुरान की तिलावत। तीसरी मिसाल, मक्का शहर को उम्मुल कुरा कहते हैं, क्या कहते हैं, कुरान मजीद ने कहा हाजा किताब अनज़लनाहु मुबारकुन मुसद्दिकुल लज़ी बैन यदैही वलितुनज़िर उम्मुल कुरा वमन हौलहा, ये वो किताब जिसे हमने नाजिल किया पहली किताबों की तस्दीक करने वाली और ये जो लोग उम्मुल कुरा में हैं वादी मक्का में, ताकि उन्हें अल्लाह का डर सुनाए और फिर इसके इर्द गिर्द जो कायनात की बस्तियां और शहर हैं उन लोगों को सुनाए। तो कुरान ने मक्का को उम्मुल कुरा कहा, वादियों की उम, वादियों की माँ, आबादियों और शहरों की जड़। अब बताता हूँ क्यों कहा, इसलिए कहा कि
सहाबा कराम कहते हैं, इमाम कुर्तुबी ने कहा, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला ने, हजरत अब्दुल रहमान बिन साबित रजी अल्लाह तआला ने, इमाम इब्ने कसीर ने और इमाम सुयूती ने, इमाम शौकानी ने, इमाम तबरी ने ये रिवायतें बयान की और हजरत कदादा ने रिवायत किया, तमाम सहाबा ताबईन ने, कहते हैं मक्का को उम्मुल कुरा इसलिए कहा गया कि सारी जमीन पर पानी था, कोई खुशकी न थी, पहली जगह जहां से पानी खुश्क हुआ और जमीन वजूद में आई वो वादी मक्का। तो जमीन की इब्तिदा इस मक्का से हुई, पानी सबसे पहले जिस मुकाम से खुश्क हुआ और जमीन जाहिर हुई वो वादी वादी मक्का है। उम्मुल कुरा लिअन्नहा अव्वलुल अर्द, मक्का को उम्मुल कुरा कहा गया चूंकि ये जमीन का सबसे पहला इब्तदाई हिस्सा है जहां से आबादी खुश्की और जमीन की इब्तदा हुई। इमाम बगवी फरमाते हैं उम्मु शैय असलहु व युकाल लि मक्का तो उम्मुल कुरा लिअन्नहा असलुल बिलाद, मक्का को उम्मुल कुरा इसलिए कहते हैं कि ये सारी वादियों का मबदा है, असल है, जड़ है, जमीन की सारी आबादियों की इब्तिदा मक्का से हुई। अब आप समझ गए, इमाम इब्ने कसीर कहते हैं मक्का उम्मुल कुरा है लितकद्दुमहा, कि सारी कायनात में जमीन पर जितनी आबादियां हैं उनमें सबसे पहली आबादी, सबसे पहला जमीन का टुकड़ा और सबसे पहला खुश्क होने वाला हिस्सा है जमीन वो मक्का। तो इब्तिदा इस वजह से ये उम्मुल कुरा नाम बना। अब उम मक्का बना, उम्मुल किताब लोहे महफूज बनी, उम्मुल कुरान फातिहा बनी, उम्मुल कुरान मक्का बना। आप समझ गए कि जहां भी लफ्ज उम आया तो उम का माना अव्वलियत, उम का माना मबदा है, उम का माना बिगिनिंग है, उम का माना ओरिजिन है, उम का माना इब्तिदा है। तो इब्तिदा मबदा असल वो हो तो उम होता है। तो आका अलैहिस्सलाम को फरमाया अन नबीयल उम्मी, मेरे महबूब आप वो रसूल हैं, वो नबी हैं जिनको हमने शान उम अता किया है। जिस तरह कायनात की जमीन की इब्तिदा मक्का से हुई वो उम्मुल कुरा बन गई। जिस तरह कुरान की इब्तिदा फातिहा से होती है वो उम्मुल कुरान बन गई। जिस तरह हर इल्म की इब्तिदा लोहे महफूज से हुई वो उम्मुल किताब हो गई। तो मेरे महबूब इस सारी कायनात और जुमला मौजूदात की इब्तिदा तेरे नूर से हुई, चूंकि सबसे पहली खल्क तू है इसलिए तुझे उम्मी कर। अरे तकबीर नारा रिसालत आमद मुस्तफा चेहराए वद्दुहा। फरमाया अर रसूल अन नबी अल उम्मी, वो रसूल जिसके नूर को सबसे पहले पैदा किया, जो मबदाए कायनात बना, जो अव्वले मखलूकात बना, जिसमें से सारी कायनात के मौजूदात निकाले गए, वो शान उम्मीयत का मालिक रसूल। तो आका अलैहि सलाम के लिए अल्लाह पाक ने फरमाया कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन व बिज़ालिका उमिरतु व अना अव्वलुल मुस्लिमीन। मेरे महबूब फरमा दे सारी कायनात में सबसे पहले इस्लाम लाने वाला मैं, सबसे पहले इस्लाम कबूल करने वाला, सबसे पहले अल्लाह के हुजूर झुकने वाला मैं, सबसे पहले कायनात में अल्लाह की फरमा बरदारी करने वाला मैं हूँ। लोगों अगर हुजूर की इब्तिदा आज से 1400 बरस उस विलादत से ले ली जाए तो फिर तो अंबिया भी हुजूर से पहले थे, मलाइका भी पहले थे, जिन भी पहले थे, अर्शो कुर्सी भी पहले थे, फिर हुजूर अव्वलुल मुस्लिमीन कैसे बने, सबसे पहले झुकने वाले कैसे बने। कुरान ने कहा वलहु अस्लमा मन फिस समावाति वल अर्द, आसमानों और जमीनों की कायनात में जो कुछ है वो सब अल्लाह के हुजूर झुकने वाला मुस्लिम है,
زمین و آسمان کی کائنات میں لوح ہے، قلم ہے، عرش ہے، فرش ہے، ملائک ہے، جن ہے، انسان ہے، جو کچھ ہے، نور ہے، بشر ہے۔ فرمایا سب لہو اسلم، اللہ کی فرما برداری کرنے والے۔ تو کائنات کی ہر شے فرش سے عرش تک اللہ کی فرما برداری کرنے والی مسلم ہے۔ اور ادھر فرمایا وَبِذَٰلِكَ أُمِرْتُ، مجھے بتایا گیا ہے انا اول المسلمین، کہ سب سے پہلے فرما برداری کرنے والا کائنات میں میں ہوں۔ تو پتا چلا کہ عرش و فرش نے اللہ کی فرما برداری بات میں کی سب سے پہلے، جس کی جبین حسن الوہیت کے سامنے جھکی وہ جبین مصطفیٰ۔ جب آپ یہ بات سمجھ گئے تو اب آئیے کہ وہ نور جو سب سے پہلے جھکا، جس سے کائنات کی ابتدا ہوئی، ہم میلاد کا ذکر کر رہے ہیں آج، حضور کی تخلیق سے میلاد، تخلیق کائنات کی سب سے پہلی خلق حضور کا نور۔ حضرت ابو ہریرہ سوال کرتے ہیں یا رسول اللہ، ترمذی شریف میں حدیث، فرمایا عرض کرتے ہیں متى وجبت لك النبوة، فرمائیے آپ کے لیے نبوت کب ثابت ہوئی؟ آقا نے فرمایا اب آدم بین الروح والجسد، جب آدم کا وجود بھی نہیں بنا تھا، میں اس وقت نبی تھا۔ پھر حدیث پاک میں ہے حضرت میسرہ الفجر روایت کرتے، بڑی خاص حدیث، وہاں تھا وجبت لك النبوت کب سے ثابت ہے۔ بعض لوگ اس سے مراد یہ لیتے ہیں کہ اللہ کے علم میں، یہ بات نہیں۔ اس پر سوال کی حضرت میسرہ سے روایت، انہوں نے پوچھا قل تو یا رسول اللہ متى کنت نبیا، یا رسول اللہ آپ کب سے نبی ہیں، آپ کب سے نبی ہیں؟ فرمایا قال و آدم بین الروح والجسد، آدم کا ابھی وجود بھی نہیں بنا تھا، میں تب سے نبی ہوں۔ اگر کوئی یہ سمجھے کہ اس سے مراد ہے کہ اللہ کے علم میں نبی ہونا تھا، تو پھر حضور کی خصوصیت، اللہ کے علم میں تو آدم کا نبی ہونا تھا، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ، ہر نبی کا نبی ہونا تھا، تو جب ہر ایک کا نبی ہونا اللہ کے علم میں تھا، تو پھر یہ حضور کی خصوصیت کیا ہوئی؟ وہ پوچھ رہے ہیں آقا آپ اللہ کے علم میں تو ہر کوئی نبی تھا اور ہر ایک کی نبوت اللہ کے علم میں تھی، ہم پوچھتے ہیں کہ آپ نبی کب بنائے گئے، منصب نبوت پہ کب بٹھائے گئے، تاج نبوت آپ کے سر انور پہ کب سجایا گیا؟ آپ نے فرمایا ابھی کائنات میں بشریت کا اور نبوت کا سلسلہ شروع نہ ہوا تھا، عالم اروا اور عالم انوار میں تب بھی میری نبوت کا پورا چمکتا تھا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، آمد مصطفیٰ۔ جب اللہ رب العزت نے نور مصطفیٰ کو ساری کائنات سے قبل تخلیق کیا، تو اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے نور کو تخلیق کر کے پھر انبیاء کی ارواح کو بنایا، اور جب ان کی ارواح کو بنایا تو ایک دن اللہ رب العزت نے ان کی محفل، جیسے آج رات آپ ذکر مصطفیٰ کی محفل میں ہیں اور یہ میلاد مصطفیٰ کی محفل ہے، عالم بشریت کے پیدا کرنے سے پہلے اللہ پاک نے عرش پر انبیاء کی محفل میلاد منعقد کی، انبیاء کی روحوں کو جمع کیا تھا اور خطاب کیا تھا اللہ نے، فرمایا اذ اخذ اللہ میثاق النبیین لما آتیتکم، اور اللہ کا خطاب، اللہ نے سب انبیاء کی روحوں کو جمع کیا، وہ روحوں پر جمع ہو گئے، اللہ نے خطاب کیا ہے انبیاء میں تمہیں دنیا میں بھیجوں گا، کتاب دوں گا، نبوت دوں گا، حکمت دوں گا، اور جب تم سب دنیا میں آ چکو گے تو تم سب کے بعد اپنے پیغمبر آخر الزمان کو بھیجوں گا، وہ تمہاری نبوتوں کی تصدیق کر دے گا۔ یہ کہہ کر اللہ پاک نے فرمایا تم سب پر واجب ہوگا کہ تم اس نبی آخر الزمان کی نبوت پر ایمان لاؤ گے، اور اگر تم نے ان کا زمانہ پایا تو ان کے دین کی مدد کرو گے۔ تو
अल्लाह पाक ने जब उनसे ये वादा लिया तो फिर अल्लाह ने पूछा, क्या तुम सब मिलकर मेरे साथ ये अहद और वादा करते हो? सब अंबिया ने कहा करते। अल्लाह ने कहा मैं भी तुम्हारी इस वादा और अहद पर तुम्हारे साथ गवाह बनूंगा। जब कुरान मजीद की इस आयत करीमा के मुताबिक जिक्र मुस्तफा की मजलिस मुनक़िद हो गई और हुजूर की नबुव्वत पर हल्फनामा हो गया, हल्फ़े वफादारी लिया गया हर पैगंबर से, तो इमाम कुस्तुलानी रिवायत करते हैं, इमाम कुस्तुलानी ऐन उस वक्त जब महफ़िले जिक्र मुस्तफा मुनक़िद हो रही थी, अल्लाह ने हुक्म दिया है नूर मुस्तफा ये पैगंबर तेरी नबूवत पर ईमान और वफादारी का ऐलान कर रहे हैं, ये अंबिया तेरा हल्के वफादारी ले रहे हैं, ए नूरे मुस्तफा तू बादल की तरह इनके ऊपर छा जा और अपनी तजल्लियात इन पर गिरा। अचानक अंबिया की अरवा पर नूर आया, नूर चमका। इमाम कुस्तुलानी अल मवाहिबुल दुनिया में रिवायत करते हैं, अंबिया ने पूछा बारी ताला ये नूर कैसा है, तो अल्लाह पाक ने फरमाया हाजा नूर मुहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह इन आमनतुम बिही जालतुम नबिय्या, ये मुहम्मद मुस्तफा का नूर है, अगर इस पर जो जो ईमान लाता जाएगा उसके सर पर नबुव्वत का ताज सजा सजा। फिर हजरत मैसरा कहते ये वो नूर था, यही वो नूर था जिसकी तखलीक सबसे पहले हुई, और फिर हजरत मैसरा रिवायत करते हैं जिसको इमाम इब्ने जौजी और इमाम हलबी ने रिवायत किया, फरमाते हैं कि जब अल्लाह ताला ने जमीन को पैदा कर लिया, आसमानी कायनात को पैदा कर लिया, बालाई कायनात के साथ तबकात बना लिए, व खलक अल अर्श अर्श पैदा किया, तो कातब अला साकिल अर्श तो अर्श के सुतूनों पर लिखा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अर्श के सुतूनों पर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा। फिर खलक अल्लाह ताला अल जन्नत, फिर अल्लाह ने जन्नत पैदा की जिसमें आदम हव्वा को ठहराया गया और फरमाया फकातबा इस्मी अलल अबवाब वल औराक वल कबाब वल खियाम, तो जब जन्नत बना ली तो जन्नत के हर दरवाजे पर नाम मोहम्मद लिखा गया, फिर जन्नत के दरख्तों के पत्तों पर नाम मोहम्मद लिखा गया, जन्नत के खेमों पर लिखा गया, जन्नत के हर महल के दरवाजे पर नाम मोहम्मद लिखा गया, सो आयश से लेकर जन्नत में हर सू मोहम्मद मुस्तफा के नाम के कतबे लगाए गए। फिर फरमाते हैं जब सीधना आदम अलैहिस्सलाम की तखलीक हुई तो उन्होंने जब जमीन पर उतारे गए तो सर उठाया और आका अलैहिस्सलाम का इसमें मुबारक हर जगह लिखा हुआ पाया और उस नाम को पढ़कर समझ गए कि कायनात में ये नाम सबसे महबूब तरीन नाम है खुदा को, तो अर्ज किया बारी ताला इसी नाम में मोहम्मद के सदके हमारी तौबा कबूल कर। सैयदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला ने रिवायत करते हैं, उमर इब्न अल खत्ताब, इमाम हाकिम ने मुस्तदरक में रिवायत किया, इमाम तबरानी ने मुजम में, हैसमी ने मजमू ज़वायद में, इब्न कसीर ने, सुयूती ने, हलबी ने, कुस्तुरानी ने, इब्न असाकिर ने, सब ने हदीस को रिवायत किया। हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह तआला ने फरमाते हैं कि आदम अलैहि सलाम ने अल्लाह के हुजूर अर्ज किया या रब्बी अस्अलुका बिहक मुहम्मदिन, ए अल्लाह मैं वास्ते मुहम्मद से तुझसे माफी मांगता हूँ, हमारी खता माफ कर दे। फकाल अल्लाह ताला या आदम कैफ अरफ्त मुहम्मदन वलम अखलुक, ए आदम तूने मुहम्मद को कैसे पहचान लिया, वलम अखलुक मैंने तुझे अभी तक पैदा नहीं किया कैसे पहचान लिया, तो हजरत आदम अलैहि सलाम ने कहा या रब لانك لما خلقتني بيدك ونفخت ونفخت فيا من روحك رفعت راسي فرأيت على قوائم العرش مكتوبا لا اله الا الله محمد رسول الله, اے اللہ جب تو نے مجھے پیدا کیا میرے اندر اپنی روح پھونکی میں نے سر اٹھایا میں نے عرش میں ہر طرف اور اس کے ستونوں پر محمد رسول اللہ کا نام لکھا دیکھا,
मैं समझ गया कि ये तेरे महबूब का नाम है, इसलिए इसका वसीला पेश किया। अल्लाह पाक ने फरमाया فَقَدْ غَفَرْتُ لَكَ وَلَوْ لَا مُحَمَّدٌ مَا خَلَقْتُكَ اے آدم मैंने मोहम्मद के सदके माफ कर दिया, अगर ये मोहम्मद ना होता तो तुझे भी पैदा ना करता। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरकार की आमद, सरकार की आमद। हाजरीन मोहतरम, आका अलैहिस्सलाम की विलादत, आका अलैहिस्सलाम की नूर की अवलियत, और फिर इस नूर की अवलियत, इसकी तखलीक रिवायत करते हैं हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक, हजरत सुफियान, वो सैयदना इमाम जाफर सादिक, वो सैयदना इमाम मोहम्मद अल बाकर, वो सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन से, वो सैयदना इमाम हुसैन से, और वो सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत करते हैं, और इसको इमाम अबू साद नैशापुरी ने शरफ उल मुस्तफा में रिवायत किया, मौला अली और मुर्तजा की रिवायत है कि अल्लाह पाक ने फरमाया कि इस कायनात में जब कुछ ना था तो मैंने मोहम्मद मुस्तफा का नूर पैदा किया, और नूर मुस्तफा से अर्श भी बनाया, लौह भी बनाया, कलम भी बनाया, फर्श भी बनाया, मलाइका भी बनाए, और सब अंबिया नूर मुस्तफा से थे। इसी तरह की हदीस का मजमून हजरत इमाम अब्दुल रज़ाक ने रिवायत किया, इस नूरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब हजरत आदम अलैहि सलाम की तखलीक हुई तो दोस्तों अल्लाह ने इस नूर को हजरत आदम की सुल्म में रख दिया, और मैं ये समझता हूँ जो अल्लाह पाक ने हजरत आदम की बशरियत का ढांचा बनाया और फरमाया वनफख्तु फीह मिन रूही, उसके अंदर अपनी रूह अपना नूर फूका, जिसको अल्लाह ने अपनी रूह कहा अपना नूर फूका, हजरत आदम की खाकाए बशरियत ढांचाए बशरियत में हुजूर का नूर डाला गया था, और ये नूर मुस्तफा था, जब आदम की पेशानी पे चमका रब कायनात ने कहा उस फरिश्तों का सजदा करना, तकरीम और ताजीम आदम में वो हकीकत में ताजीम नूर मुस्तफा था, ताजीम नूर मुस्तफा था, फिर हजरत आदम के बतन में वो नूर चमकता था, हजरत आदम के बतन में यके बाद दीगरे जिस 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 जात को उस नूर के लिए अल्लाह पाक ने पाक सुल्बों से पाक रहमों में उस नूर को मुंतकिल किया, आका अलैहिस्सलाम के आबाओ अजदाद और उम्महात में जिस जिस के बतन को जिस जिस के सुल्ब को हुजूर के नूर का मुस्तकर हुजूर के नूर का ठिकाना बनाना था, उसको पाक रखा हर दौर में हर नजस से, हर शिर्क से, हर गुनाह से, ताकि आका अलैहिस्सलाम का नूर अकदस पाक सुल्बों से पाक रहमों में मुंतकिल हो सके। इसलिए आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया सही बुखारी में बुइस्तु मिन खैर कुरून बनी आदम करनन फकरनन हत्ता कुंतु मिनल करन अल्लज़ी कुंतु फीह, पाक सुल्बों पाक रहमों में पाक जिस्मों में मुंतकिल होता चला आया, और आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया अना मुहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब इन्नल्लाह खलकल खल्क फजअलनी फी खैरिहिम सुम्मा जअलहुम फिरकतैन फजअलनी फी खैरिहिम फिरकतन सुम्मा जअलहुम कबाइल फजअलनी फी खैरिहिम कबीलतन सुम्मा जअलहुम बुयूतन फजअलनी फी खैरिहिम बैतन व खैरिहिम नफ्सन। अल्लाह पाक ने खल्क कायनात पैदा की, उस कायनात में सबसे बेहतर खल्क ने मुझे बनाया, फिर उस इंसानी खल्क के दो हिस्से किए उनमें से बेहतर हिस्से ने मुझे बनाया, फिर कबाइल पैदा किए सबसे आला कबीले में मुझे बनाया, फिर खानदान बनाए सबसे आला खानदान में बनाया। फरमाया अल्लाह ने खानदानों के एतबार से, नसब के एतबार से, और जात और हसब के एतबार से कायनात में सबसे आला, सबसे अनजफ, सबसे अरफा और सबसे सुथरा नजीर मेरे जात को बनाया। आका अलैहिस्सलाम का नूर आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल में मुंतकिल होता चला आया, और चलते चलते हुजूर अलैहिस्सलाम जब अपना नसब बयान करते तो माद में हजरत अदनान तक बयान करते,
नूर मुस्तफा नस्ल आदम में पाक सुल्बों में मुंतकिल होता हुआ आया। चलते चलते इमाम सुहेली ने लिखा है, आओ आज की रात चंद उन पुश्तों का जिक्र कर ले जिनमें हुस्न मुस्तफा झलकता रहा, जिनमें नूर मुस्तफा चमकता रहा। उनमें हजरत मुअद्द बिन अदनान आबाए मुस्तफा में से, जब उनकी बारी आई हजरत अदनान के घर बेटा मुअद्द पैदा हुआ और नूर मुस्तफा मुअद्द बिन अदनान में मुंतकिल हो गया। तो इमाम सुहेली रिवायत करते हैं, छोटे थे हजरत मुअद्द बिन अदनान 500-700 साल आका की विलादत से कबल आबाए मुस्तफा में एक जद थे। उनमें नूर मुस्तफा जब मुंतकिल हुआ तो अल्लाह ताला ने उस दौर के नबी हजरत अर्मियाह की तरफ वही की। बख्त नसर का जमाना था और हुक्म फरमाया कि ए अर्मियाह, बख्त नसर को जाके बता दे कि मैंने सरजमीन अरब पर तेरी हुकूमत का फैसला कर लिया है, अपनी फौज लेकर जा और ये मुअद्द बिन अदनान जो छोटा मासूम बच्चा है इसे अपने बुराक पर सवारी पर सवार करके हिफाजत के साथ अरब से शाम की तरफ लेकर जा, इसकी हिफाजत करना क्योंकि इसकी सुल्फ में मैंने वो नूर रखा है, वो चलते चलते इसकी नस्ल से नबी आखिर जमा पैदा होगा। चुनाचे हजरत मुअद्द को वो साथ लेकर गया और हजरत मुअद्द ने बनी इसराइल में नश्व नुमा पाई और जवान हुए तो उनकी शादी हुई मुआना नाम से। ये बख्त नसर जब हिजाज मुकद्दस पर गया और वहां इसका तसल्लुत कायम हुआ तो बख्त नसर के जमाने ने देखा कि हजरत मुअद्द के नूर से उनके हुस्न की हर तरफ बरकतें होती थी। जिधर हजरत मुअद्द जाते थे वहां बरकतों के चश्मे फूटते थे, मगर जाहिर भी निगाहों को मालूम न था कि इसके अंदर वो कौन सी नेमत रख दी गई है जिसने इसे बरकतों का मंबा बना दिया। फिर आगे उनके बेटे निजार बिन मुअद्द पैदा हुए। निजार बिन मुअद्द बिन अदनान जब वो पैदा हुए हुए कि आबाओ अजदाद में उनकी दोनों आंखों के दरमियान पेशानी पर नूर मुस्तफा चमका करता था और जिधर वो जाते नूर मुस्तफा की चमक हर तरफ रोशनी और उजाले कर देती थी। दुनिया हजरत निजार बिन मुअद्द की पेशानी में चमकने वाले नूर मुस्तफा की शुआओं का नजारा कर रहा था, मगर किसी को खबर न थी कि ये नूर क्या है। फिर उन्हीं की औलाद से इलियास बिन मुदर का जमाना आया। इलियास बिन मुदर के वतन में उनके पोस्ट में नूर मुस्तफा मुंतकिल हुआ। इमाम सुहेली रिवायत करते हैं कि जब नूर मुस्तफा हजरत इलियास बिन मुदर की पोस्ट में था तो जब जिस तरह हज के अय्याम में लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की आवाज आती है वो अपनी पोस्ट से नूर मुस्तफा तस्बीह खुदा करता था और लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की आवाजें हजरत इलियास बिन मुदर की पोस्ट में से आया। उनकी पुछ से लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की शीरी आवाज आया करती थी। फिर आका अलैहिस्सलाम के आबा में हजरत काब बिन लुई का जमाना आ गया। ये हजरत काब बिन लुई हुजूर के आबा अजदाद में ये वो जद अनजद थे। इनकी पोश में जब नूर मुस्तफा मुंतकिल हुआ तो ये कुरैश में इमाम जुरकानी शरहुल मवाहिब में रिवायत करते हैं कि हर जुमा के दिन हजरत काब बिन लुई 500 साल कबल 400 साल कबल जुमा के दिन कुरैश को जमा करके महफिल मिलाद मुस्तफा मुनक़िद करते थे। हुजूर के मिलाद का वक्त नहीं आया था, हर जुमा को कुरैश का इज्तिमा करते इकट्ठा होकर उनको खिताब करते और आमद व विलादत व बेअसत मुस्तफा का हजरत काब बिन लुई जिक्र किया करते बताते थे कि हुजूर नबी आखिर जमा मेरी पुश्त में से आएंगे।
और इमाम ज़ुरकानी कहते हैं उनके इल्म की बुनियाद कुतुब साबिका की वो बिशारतें थी जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम के वक्त से चली आ रही थी। जुमा के दिन कुरैश का महफिल मुनक़िद करना और महफिल मिलाद मुस्तफा मुनक़िद करके हुजूर की आमद का जिक्र करना, ये 560 साल हुजूर की विलादत से कब्ल हुआ करता था। फिर इनका बेटा आ गए, इनकी नस्ल में कुसई बिन किलाब आ गए। जब कुसई बिन किलाब आए तो उनका मामूल भी ये था कि कुसई बिन किलाब ये भी 500 साल पहले, इनका मामूल भी ये था। इमाम ज़ुरकानी लिखते हैं कि जुमा के रोज अपनी कौम को कुरैश को जमा करते थे और जमा करके हुक्म देते कि हरम की ताजीम किया करो कि अनकरीब इस हरम को आबाद करने के लिए हमारी नस्ल में से नबी आने वाला है। आप अंदाजा कर लें कि नूर मुस्तफा ने उनके आबाओ अजदाद ये फहम दे दिया था, ये मारिफत दे दी थी, ये बरकत दे दी थी कि हुजूर की आमद का उन्हें न सिर्फ इल्म बल्कि महफिल मुनक़द करके हुजूर की विलादत का जिक्र करते थे। फिर इनकी औलाद से आगे बेटे हुए हाशिम बिन अब्द मुनाफ, दो भाई थे हजरत हाशिम और एक मुत्तलिब, दोनों भाई हजरत हाशिम में नूर मुस्तफा मुंतकिल हुआ और नूर मुस्तफा ने हजरत हाशिम को इतना खूबसूरत बना दिया था और उनके भाई मुत्तलिब को के अल कामिल फित तारीख में इमाम इब्न असीर रिवायत करते हैं कि दोनों भाइयों का उनके हुस्न और जमाल और नूर की चमक और दमक की वजह से अहले अरब बदरान कहते थे उनको, दो चौदहवीं रात के चांद हुजूर के नूर के बायस, चौदहवीं रात का चांद उनको हजरत हाशिम को कहा जाता था और उनके चेहरे पर नूरे मुहम्मदी की शुआएं इतनी दरख्शां रहती थी और नूरे मुहम्मदी की किरणें इतनी ज़ौफ़िशां रहती थी कि इमाम ज़ुरकानी ने शरहुल मवाहिब में रिवायत किया है जिस तरफ हजरत हाशिम का गुजर होता जो ईसाई पादरी हजरत हाशिम के चेहरे पर चमकता हुआ नूरे मुस्तफा देखता, ये हुजूर अलैहिस्सलाम के परदादा था। परदादा वो हजरत हाशिम बेसाख्ता उनके हाथ हजरत हाशिम के हर पादरी चूमने लग जाता और जिस शजर और हजर दरख्त और पत्थर के करीब से गुजरते वो हजरत हाशिम के सामने सजदे में, अरे नूर मुस्तफा की पहचान ईसाई पादरियों को भी थी, दरख्तों को भी थी, पत्थरों की भी थी। अफसोस इंसान पत्थर दरख्त हैवान विलादत मुस्तफा से पहले आपके परदादा ने भी नूर मुस्तफा को पहचान कर सजदे करें और कितने नादान हम के हुजूर की उम्मत भी होकर नूर मुस्तफा की पहचान कर सकें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, आमदे मुस्तफा। हुजूर के परदादा हजरत हाशिम नूर मुस्तफा ने उनके चेहरे को इतना हसीन और जमील बना दिया था कह रहे कले रूम, रूम का बादशाह, ईसाई बादशाह मुल्क रूम का उसने पैगाम भेजा हजरत हाशिम को, रूम की सल्तनत के बादशाह पैगाम भेजा कि मेरी बेटी बड़ी खूबसूरत है, कायनात हुस्न में उसका कोई मिसाल नहीं। ए हाशिम, मेरा जी चाहता है कि आप आ जाएं और मैं अपनी बेटी आपके हक में तोहफतन पेश कर दूं। उस हिरकले रूम ने अपनी किताबों में पढ़ा था कि जिसकी पेशानी में इस नूर की चमक होगी उसकी पुश्त में नूर मुस्तफा होगा। उसने ख्वाहिश की हिरकले रूम के ईसाई बादशाह ने कि मेरी बेटी को नसीब हो जाए ये नूर के मुस्तफा के नूर का इनकलाब उसके बदले से आगे। लेकिन बाहर सूरत आपने वो कबूल न किया। फिर आका अलैहिस्सलाम के दादा हाशिम के बेटे अब्दुल मुत्तलिब का दौर आ गया। वो नूर जो खल्क़े अव्वल के तौर पे अर्श से पहले बनाया गया, जिसे सारी कायनात के चश्मे निकाले गए, जो नूर जिसे हजरत आदम की पेशानी में सजाया गया, जो नूर जो पाक सुल्बों और पाक रेमों से मुंतकिल होता हुआ आया वो हजरत अब्दुल मुत्तलिब तक आ पहुंचा।
جب نور مصطفیٰ حضرت عبد المطلب کی پشت میں آیا تو خدا کی قسم ان کے جسم سے کستوری کے ہلے آتے آتے کستوری کی خوشبو نکلتی تھی، ہر وقت خوشبو کی مہک آتی تھی، جدھر سے حضرت عبد المطلب گزر جاتے راہوں کی فضائیں ہوائیں معطر ہو جاتی تھی۔ نور مصطفیٰ جب حضرت عبد المطلب کی پشت میں تھا اور خشکی ہو جاتی، قحط ہو جاتا، بارش ہو جاتی، تو کتب سیر میں، کتب حدیث میں آیا ہے اور کتب تاریخ میں آیا ہے، اہل مکہ حضرت عبد المطلب کو پکڑ کر پہاڑ کی چوٹی پہ لے جاتے اور ان کا وسیلہ دیتے تو مکہ پہ بارش ہو جاتی تھی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نور کی برکت سے لوگوں کو فیض ملتا تھا، اور انہی کا زمانہ تھا جب ابراہ نے مکہ پہ حملہ کیا۔ وہ مکہ کعبہ کے مقابلے میں ایک اپنا کعبہ بنانا چاہتا تھا اور اس کعبۃ اللہ کو مسمار کرنا چاہتا تھا۔ ولادت مصطفیٰ سے قبل حضرت عبد المطلب کا دور ہے، ابراہ نے حملہ کیا اور جب حملہ کیا تو حضرت عبد المطلب اس کے پاس پہنچے، مذاکرات کیے، اور احادیث میں آتا ہے کہ نور مصطفیٰ ایک گول دائرے کی طرح پیشانی عبد المطلب میں چمکا کرتا تھا۔ جب سامنے آئے ابراہ نے حضرت عبد المطلب کا چمکتا دمکتا چہرہ اور چمکتا دمکتی پیشانی دیکھی تو وہ خش کھا کے گر گیا۔ اتنا اصیل و جمیل نور کی اتنی چمک و دمک، بے ہوش ہو کے گر گیا۔ اور جب دیر کے بعد ہوش میں آیا حضرت عبد المطلب کے سامنے وہ بھی اور اس کا ہاتھی دونوں سجدے میں گر گئے، اور آپ کے نور سے وہ شعاع نکلی کہ کعبہ اور شہر مکہ کی فضائیں روشن ہو گئیں۔ یہ نور پھر حضرت عبد المطلب سے حضرت عبداللہ میں منتقل، پھر وہ حسن حضرت عبداللہ کو منتقل، یہ نور پھر آپ کی پیشانی میں چمکتا تھا، اس قدر چمکتا تھا کہ پھر سیرت حلبیہ میں، سیرت ابن الشام میں، شرف المصطفیٰ میں، بہکی میں، طبرانی میں، بے شمار مسانید میں، کتب حدیث میں اور کتب فضائل میں آیا ہے کہ وہ نور اتنا چمکتا تھا ان کی پیشانی میں کہ چمکتے ہوئے ستارے کی طرح آنکھ ٹکتی نہیں تھی آپ کی پیشانی پر۔ کیوں؟ اب اس نور کے ظہور کا وقت قریب آ گیا، وقت قریب آ گیا۔ حضرت عبد المطلب اپنے بیٹے حضرت عبداللہ کو لے کر حضرت آمنہ کا رشتہ مانگنے جا رہے ہیں، رشتہ مانگنے جا رہے ہیں۔ رستے سے گزرے تو ایک خاتون، اس کا نام فاطمہ ہے اور عالمہ ہے، بہت بڑی عالمہ ہے، کتب سابقہ کی، انجیل کی، تورات کی، پہلی کتابوں کی، اور آقا علیہ السلام کے ظہور کی پیشین گوئی پڑھتی آ رہی ہے۔ اس کے علم میں ہے کہ اب ظہور نور مصطفیٰ کا زمانہ قریب، اسے معلوم ہے کہ یہ چمک نور مصطفیٰ کی علامت۔ حضرت عبداللہ بن عبد المطلب کو اس نے گزرتے ہوئے دیکھا، اس عالمہ فاضلہ خاتون نے آواز دی حضرت عبد المطلب کو کہ میں آپ کے صاحبزادے سے شادی کرنا چاہتی اور 100 اونٹ تحفہ زاد دینا چاہتی، 100 اونٹ تحفہ دوں، میرا عقد قبول کر لیں۔ آپ نے قبول نہیں کیا، آگے چلے گئے۔ آگے گئے تو حضرت آمنہ کا نصیب تھا۔ حضرت عبداللہ فرماتے ہیں حضرت آمنہ سے میرا نکاح ہو گیا، 3 دن ہم نے وہاں قیام کیا اور نور مصطفیٰ حضرت آمنہ کے بطن میں منتقل ہو گئے۔ واپس پلٹے آ رہے تھے تو اس خاتون کے پاس سے پھر گزر ہوا، حضرت عبداللہ نے اس خاتون کی طرف دیکھا، وہ نگاہ اٹھا کے آپ کو تکتی بھی نہ تھی۔ آپ نے پوچھا کہ تو تو 100 اونٹ بھی دیتی تھی اور مجھ سے نکاح کی خواہش کرتی تھی اور آج میں وہی عبداللہ ہوں، مگر تو میرا چہرہ بھی دیکھنے کے لیے تیار نہیں، یہ تبدیلی کیوں آ گئی؟ اس نے کہا عبداللہ وہ دراصل نکاح کی آرزو اور 100 اونٹوں کی قربانی اور 100 اونٹوں کا تحفہ جو تھا وہ تیری خاطر نہیں تھا، اس نور مصطفیٰ کی خاطر تھا جو تیری پیشانی میں چمک رہا تھا، وہ اب نہیں، کوئی خوش نصیب لے گئی۔
तकबीर, नारे रिसालत, आमदे मुस्तफा, चेहराए बद्दुहा, कह रही है ये फिजा। हजरत आमिना रजी अल्लाह तआला अन्हा के बतन में नूर मुस्तफा मुंतकिल हो गया। रजब जुमा की रात जब नूर मुस्तफा हजरत आमिना के बतन में मुंतकिल हो गया, हजरत आमिना के बतन अकदस में जब नूर मुंतकिल होता तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हुक्म हुआ तमाम मलाइका को कि जन्नतों के दरवाजे खोल दें और ऐलान कर दें कि मुबारक हो आज की रात, वो नूर जो सारी कायनात में सबसे पहले तख्लीक किया गया, आज उसके ज़ुहूर का वक्त करीब आ गया और वो वालदा के बतन में अमानत के तौर पे मुंतकिल हो गया। बेहकी तबरानी अबू नईम और इब्ने असाकिर में रिवायत है, हजरत उस्मान बिन बिलास रिवायत करते हैं कि मुझे मेरी वालदा ने बताया कि जब आका अलैहिस्सलाम की शबे विलादत शबे मिलाद आई और इमाम सियूती ने अल खसाइसुल कुबरा में और इमाम कुस्तुलानी ने अल मवाहिद में, ज़ुरकानी ने, इमाम हलबी ने असीरा में रिवायत किया कि जब विलादत की रात आई तो मैंने देखा कि उस रात घर की और शहर मक्का की हर शहर नूर और नूर और आसमान के सितारे देखे कि जमीन के करीब आ गए और आका अलैहि सलाम की विलादत के वक्त हजरत आमिना कहती है कि एक ऐसा नूर निकला जिसने सारे दरो दीवार भी रोशन कर दिए और कायनात के अतराफ व अकनाफ भी रोशन कर दिए। और तबकात इब्ने साद में आता है कि जब हुजूर की विलादत हुई हजरत आमिना फरमाती हैं कि वो नूर निकला कि मुल्क के शाम के कूचों बाजार और महल्लात नूर मुस्तफा से रोशन हो गए। विलादत मुस्तफा के वक्त हजरत आमिना रिवायत करती है कि अल्लाह पाक ने तीन झंडे इस कायनात में उतारे, एक झंडा मशरिक में नसब कर दिया, एक झंडा मगरिब में नसब कर दिया, एक झंडा काबे की छत पे नसब कर दिया। इशारा था कि जो नबी आखिर जमान जिसकी विलादत होने वाली है उसकी नबुव्वत और रिसालत और उसकी सल्तनत की इब्तिदा इस मक्का मुअज्जमा से होगी और इस दुनिया के शर्क से अरब तक इसकी उम्मत का फैलाव होगा और इसके दीन का फरोह होगा। हजरत आमिना रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं और हजरत अबू इमाम अबू नुएम इस हदीस को रिवायत करते हैं कि जब आका अलैहिस्सलाम की विलादत का वक्त आया और हुजूर की विलादत हुई, उम्मे शिफा ने रिवायत किया कि आप दो हाथों के जरिए जमीन पर आए, आपने अंगोश्ते शहादत उठा रखी थी और अल्लाह पाक का नाम बुलंद कर रहे थे और अचानक मशरिक से मगरिब तक कायनात मुनव्वर हो गई और मैंने रूम के महल्लात को देखा और फिर अचानक देखा कि रहमत बरसने लगी और जमीन और आसमान और मशरिक और मगरिब के दरमियान जो कुछ था वो रोशन हो गया और फिर एक लिबास रेशमी आका को उसमें लपेट दिया गया, हर शय पे रोब तारी हो गया और उस कैफियत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले जाया गया। एक आवाज आई कहीं से मशरिक को मगरिब में, इस मौलूद को फैला दो, ले जाओ आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मशरिक और मगरिब की दफातन हमारी आंखों से ओझल हो गए और सारी कायनात की सैर कराई गई। हज़रत आमिना रिवायत करती है कि विलादत का जब वक्त करीब आया तो अल्लाह पाक ने फरिश्तों को हुक्म दिया। इमाम अबू नुएम ने रिवायत किया अम्र बिन कुतैबा से कि फरिश्तों को हुक्म दिया कि ऐ मलाइका आसमानों और जन्नतों के दरवाजे खोल दिए जाएं और सारों को हुक्म दिया कि हाजिर हो जाओ, सारे मलाइका को जमीन पर उतरने का हुक्म दिया। मलाइका एक दूसरे को बिशारतें खुशखबरियां देने लगे, समंदरों में रवानी आ गई, मौजें उठने लगी, बरकतें फैलने लगी, हुक्म हुआ के सब शैतानों को 70 70 जंजीरों में जकड़ दिया जाए,
उल्टा लटका दिया जाए, सरकश शयातीन पाबंदे तो को सलासल कर दिए गए, सूरज की शुआ बढ़ा दी गई और विलादत मुस्तफा के एजाज में हुक्म हुआ कि इस साल जितनी औरतें हमल के साथ हैं मुस्तफा के मिलाद के सदके सबके बेटे, इसलिए कि आपकी सरजमीन का रिवाज था कि बेटी पैदा होती उसे कत्ल कर देते, जिंदा जमीन में दफन कर देते। फरमाया मेरे मुस्तफा का मिलाद है, जिस घर बेटी पैदा होगी वो जिंदा दफन कर दी जाएगी। मिलाद है मुस्तफा के तो फिर न बेटी पैदा हो न किसी के कर जुल्म हो। मुस्तफा जुल्म को मिटाने के लिए आए हैं, मुस्तफा हर एक को बरकतें देने के लिए आए हैं, मुस्तफा हर एक को मारूमियों से निकालने के लिए आए हैं। तो ताईदारे कायनात की विलादत ने हर घर में जुल्म का खात्मा कर दिया। हुक्म हुआ 70,000 हूरे विलादत मुस्तफा के इस्तकबाल में कतार अंदर कतार खड़ी हो जाएं। 70,000 हूरे हुजूर के मिलाद के इस्तकबाल में खड़ी हो गई। रब्बे कायनात ने आसमान पर अर्श पर जबरजद और याकूत का एक सुतून कायम किया, उस सुतून के जरिए आलम समावात के नूर को बहुत ज्यादा बढ़ा दिया और वो सुतून हुजूर फरमाते हैं वो सुतून मिलाद मुस्तफा था। हौज कौसर के किनारे अल्लाह पाक ने कस्तूरी के 70,000 दरख्त लगा दिए ताकि खुशबूएं महक जाएं, नूर फैल जाएं, बरकतें फैल जाएं, नेमतें फैल जाएं। सितारों तुम नीचे चले जाओ, फरिश्तों आसमान की कायनात को छोड़कर मक्का की वादियों में हो जाओ, हूरों तुम खैमा सन हो जाओ, सितारों तुम झुककर आसमान को नीचे ले जाओ, सारी कायनात की हर शय इस्तकबाल मिलाद मुस्तफा के लिए मक्का की वादी के के सब गिर गए। किसी को खबर न थी कि ये सब क्या हो रहा है। काबा की वादियों से काबा की दीवारों से आवाज आने लगी, लोगों मेरी ज़ियारत को आने वालों मेरे नूर को मुझसे छीन लिया गया और बुतों के जरिए तौहीद के घर को बुतकदा बना दिया था। अब आज रात वो आ गया है जो मेरे नूर को लौटा लौटा मेरी नौरोन के वापस मेरी छोरी में डाल दे। हर जानवर को अल्लाह ने जुबान दी वो हुजूर की विलादत की खबर देने लगा, हर जानवर हुजूर की विलादत की खबर देने लगा। परिंदों को हजरत आमिना फरमाती कि जिस दिन से आका अलैहि सलाम का नूर पाक मेरे बदन में आया था 9 महीने तक मुझे न कोई बोझ हुआ न तकलीफ हुई, और जब विलादत का वक्त आया तो हूरें लंबी लंबी खूबसूरत अरब औरतों की तरह मेरे इर्द गिर्द खड़ी थी। जन्नत के परिंदे अपनी चोंचों में जबरजद याकूत और मोती लेकर अल्लाह के हुक्म से निछावर कर रहे थे, जन्नत के मोतियों की बारिश की गई। अल्लाह पाक ने हजरत आमिना फरमाती है सारे हिजाबात उठा दिए और इधर हुजूर की विलादत हुई वो सजदा रेज हुए, उधर नूर ने सारी कायनात को अपनी लपेट में ले ली। एक सफेद नूर का बादल आया उसने हुजूर को छुपा लिया, हुजूर को मेरी आंखों से ओझल कर दिया। थोड़ी देर के बाद जब आका आए तो आका की आमद पर आप एक सफेद रेशमी जन्नत के लिबास में मलबूस थे, सब्ज रेशम का लिबास था, आबदार मोती से बनी हुई तीन चाबियां मेरे महबूब बेटे मोहम्मद के हाथ में थी और कोई कह रहा था एक चाबी मोहम्मद के हाथ में फतह और नुसरत की है, एक चाबी मोहम्मद के हाथ में नबुव्वत और रिसालत की है और एक चाबी मोहम्मद के हाथ में सारी कायनात पर कब्जा और तसल्लुत की है। परिंदे उतर रहे थे और आवाज आई हुजूर की विलादत पर इमाम सियूती कहते हैं इस मेरे मुस्तफा को आदम की सफवत दे दो, वो जो आदम सफीउल्लाह थे उसकी सफवत इसमें दे दो, नूह अलैहि सलाम की रिक्कत दे दो, मेरे मुस्तफा को इब्राहिम की खिल्लत दे दो, मुस्तफा को हजरत इस्माइल की जुबा दे दो,
मुस्तफा को हजरत याकूब की बिशारत दे दो, इसे यूसुफ का हुस्न दे दो, इसे दाऊद की आवाज दे दो, इसे अय्यूब का सब्र दे दो, इसे यहया का ज़ोहद दे दो, इसे ईसा की सखावत दे दो, और वो अखलाक जो हजरत आदम से लेकर हजरत ईसा तक एक एक खुल्क करके बांटे गए थे। किसी को कोई मोजज़ा दिया था, किसी को कोई खुल्क दिया था, किसी को कोई कमाल दिया था, किसी को कोई जमाल दिया था, किसी को कोई जलाल दिया था, किसी को कोई अजमत दी थी। हुक्म हुआ कि जो कुछ मैंने आदम से लेकर ईसा तक सबको बांटा, अब सारा कुछ जमा करके मेरे मुस्तफा की चोली में दे दो। आमदे मुस्तफा, चेहराए बद्दुहा, कह रही है ये फिजा, आ गए हैं मुस्तफा। दोस्तों, आका अलैहिस्सलाम की विलादत हो गई और आप वजूद मसूद को अल्लाह पाक ने अब बशरी वो नूर की खिलकत, अब बशरी विलादत, और अल्लाह पाक ने हर बशर का वजूद मिट्टी से बनाया। कुरान में कहा इन्नी खालिकुम बशरन मिन सलसालिम मिन हमा मसनून, हर शख्स का बशर का बशरी वजूद मिट्टी से बना। नूर की खिलकत वो थी, अब वजूद मुस्तफा बशरियत मुस्तफा की खिलकत थी। चूंकि मिट्टी से बनाने का कानून था, हुक्म हुआ, हदीस में आता है, इसको हजरत कबुल अहबार ने रिवायत किया और इमाम नैशापुरी ने शरफुल मुस्तफा में रिवायत किया, इमाम बेहकी ने, तबरानी ने, इमाम हाकिम ने, सब ने रिवायत किया। हुक्म दिया जिब्राइल, अब मैं अपने हबीब मोहम्मद मुस्तफा के बशरी वजूद को बनाना चाहता हूँ, और मेरा कानून है कि मैं हर बशर को वजूद मिट्टी से बनाता हूँ। फरमाया जिब्राइल जा, मलाइका को लेकर मेरे महबूब मोहम्मद मुस्तफा की बशरी जिस्म की तश्कील के लिए मिट्टी ले आ। पूछा बारी ताला, मिट्टी कहां से लाऊं जिससे आपका जसद बशरी बनाया जाए। फरमाया जा मदीने की सरजमीन पर, जहां आज आका अलैहिस्सलाम की कब्र अनवर है, कब्र मुस्तफा है, उस मुकाम से जाके मिट्टी ले आ। कुब्दतम मिन तुराब मिन मौज़ा कब्र रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहिया नूरुल अर्द, उस मुकाम से ले आ जहां आज कब्र मुस्तफा है, मदीना की सरजमीन से। और फरमाया ये मिट्टी ये जमीन का नूर है। जिब्राइल अमीन आए, उस मुकाम से मिट्टी ली और मिट्टी ले गए अल्लाह के पास। हुक्म हुआ जिब्राइल अब इस मिट्टी को कौसर और तस्नीम की नहरों में धोया जाए और जन्नत के नूरानी पानियों में गूंधा जाए। जन्नत की नहरों में उस नूरानी मिट्टी को धोया गया और जन्नत के नूरानी पानियों में उसे गूंधा गया। अब उससे खमीरे बशरियत मुस्तफा बनना है। दोस्तों, यहाँ एक नुक्ता जो समझाना चाहता हूँ वो ये कि हुजूर का नूर बन चुका, अल्लाह के नूर के बराह रास्त फैज से, अल्लाह के नूर के परतों से, अब बशरियत मुस्तफा के बनने का वक्त, और उसको मिट्टी से बनाया गया और मिट्टी चुनी गई उस जगह से जहां कब्र नबी की कब्र अक्दस। अब एक हदीस सुन ले, हर शख्स यह हदीस जानता है और कोई बड़ा से बड़ा मुनकिर भी इसका इनकार नहीं करता। हुजूर ने फरमाया मा बैना बैती व मिंबरी रौदतुम मिन रियादिल जन्नत, फरमाया मेरे घर से लेकर मेरे मिंबर तक ये सारी जमीन जन्नत के बागात में से एक बाग। बड़ा खास नुक्ता है। फरमाया मेरे घर की उस दीवार से लेकर मेरे मिंबर तक सारी जमीन जन्नत का एक बाग। अब जन्नत का बाग बनाया, और ये याद रख ले कि जन्नत खुद नूर है। जन्नत खुद
جنت نور، جنت کے درخت بھی نور، جنت کے پانی بھی نور، جنت کی مٹی بھی، جنت کے پتھر بھی نور، جنت کی کنکریاں بھی نور، جنت خود نور، اور جنت کا جو کچھ ہے وہ بھی نور ہے۔ اس بات کو ذہن میں رکھ، اب چاہا کہ مٹی سے وجود مصطفیٰ بناؤں، قانون بھی نہ ٹوٹے کہ پیکر بشری مٹی سے بناتا ہوں، قانون بھی رہے کا جبرائیل مٹی لیا، مٹی لینے بھیجا، اور جس جگہ سے مٹی لینی ہے وہاں جنت کا ٹکڑا منتقل کر، بنانا مٹی سے ہے اور مٹی بھی نہیں لینی، بنانا بھی مٹی سے ہے اور وجود مصطفیٰ کو مٹی لگانی بھی نہیں، بنے بھی مٹی سے اور مٹی لگے بھی نہ۔ تو فرمایا جبرائیل جا لیا، اور اس کے جانے سے پہلے وہاں جنت کا باغ منتقل کر، اب دیکھنے میں اس کا نام ضمیر ہے اور حقیقت میں وہ ٹکڑا زمین نہیں، روضۃ من ریاض الجنہ، جنت کا نور کا ٹکڑا۔ تو جنت کا نور کے ٹکڑے سے جا کے مٹی لی، تو جس مٹی سے حضور کی بشریت، حضور کا وجود بشری بنایا گیا، وہ ٹکڑا بھی نور، وہ مٹی بھی نور ہے، جنت کا نور۔ ارے نور مصطفیٰ تو نور ہے ہی، بشریت مصطفیٰ بھی نور، بشریت مصطفیٰ بھی نور ہے۔ جس مٹی سے مصطفیٰ کا وجود بشری بنا وہ مٹی جنت کی مٹی ہے، اور جنت کی مٹی نور، زمین سے اٹھایا، اور زمین جو بنائی وہ جنت کا ٹکڑا کیا، اور آ گئی۔ اور اب فرمایا اسے جنت کے پانیوں میں دھو، کیوں کہ تھوڑی دیر سے جنت کا ٹکڑا زمین پر رہا ہے تو زمین کی فضا اور آب و ہوا اس کا اثر ہو گیا ہوگا، جنت کے پانیوں میں اس مٹی کو دھو دے تاکہ زمین کے گرد و پیش کا اثر بھی اس نور پر نہ رہے۔ پھر جنت کے تسنیم کے پانیوں میں گھوندا تو تاجدار کائنات کا وجود بشری وہ بھی نور کی خاک سے جنت سے بنا، نور نور کی بشریت میں رکھا۔ میری بات سمجھیے، نور نور کی بشریت، بشریت کو لباس بنایا، ڈھانچہ بنایا، نور کو نور میں رکھا گیا، بشریت رکھ کے زمین پہ اتارا۔ یہ وجہ ہے کہ حضور جہاں چلتے سایہ نہ ہوتا تھا، اس لیے کہ سایہ تو دراصل مٹی کا ہوتا ہے، سایہ تو مادہ کا ہوتا ہے، اور مادہ مصطفیٰ بھی نور تھا، مادہ مصطفیٰ بھی نور تھا۔ اس لیے چونکہ ہمارا جسم کثیف ہے، نور لطیف ہے، تو کثیف لطیف کو روک لیتا ہے، اس لیے وہ سایہ بن جاتا ہے۔ وجود مصطفیٰ اس سورج کے نور سے بھی زیادہ لطیف تر تھا، اس لیے اس کا سایہ نہ بنتا تھا۔ یہ وجہ ہے کہ حضور کی بشریت کا سفر بھی نور کا سفر تھا، اور جب ولادت مصطفیٰ ہوئی اس سے بھی ساری کائنات حضور کے نور اقدس سے روشن۔ بات کو ختم کرنے کی طرف لا رہا ہوں دوستو، جب ولادت مصطفیٰ ہوئی حضرت علیمہ کے نصیب میں حضور کا طفلا، حضرت علیمہ نے آ کے حضور کو اٹھایا، لے کے گھر کی طرف چلی، چاہا کہ جانے سے پہلے حرم کعبہ میں لے جاؤں اور کعبے کا طواف کرا لوں۔ چودھویں رات کا چاند حضرت آمنہ کی گود سے لے کر حضرت علیمہ اپنی چھولی میں ڈالتی، کعبہ کے سین میں آتی، طواف کراتی۔ امام ابو یعلیٰ مسند میں روایت کرتے ہیں، جب طواف کرا کے چاہا کہ حجر اسود کے پاس لے جاؤں اور بوسہ دلا دوں، کہتی ہیں اس خدا کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، میں آپ کو کعبہ کی دیوار کی طرف لے کے بڑی حجر اسود کے قریب پہنچی تھی کہ بوسہ دلاؤں، خدا کی قسم حجر اسود کعبہ کی دیوار چھوڑ کر باہر نکل آیا، باہر آ گیا، اور اس نے بڑھ کر مصطفیٰ کے لبوں کو بوسہ دے دیا۔
दोस्तों आज रात ये वो लम्हे मीलाद मुस्तफा था जिसने सारी कायनात को बरकतें अता कर दी। ईदें इस ईद मीलाद के सदके से मिली, ईमान की नेमत विलादत मुस्तफा के सदके से मिली, इस्लाम की नेमत विलादत मुस्तफा के सदके से मिली, कुरान विलादत मुस्तफा के सदके से मिला, अल्लाह की पहचान विलादत और बेसत मुस्तफा के सदके से मिली। लोगों ईमान की नेमत है मगर ये नेमत विलादत मुस्तफा का तसद्दुक है। इस्लाम नेमत है ये नेमत मिलाद मुस्तफा का तसद्दुक है। कुरान नेमत है नुज़ूल कुरान विलादत मुस्तफा का तसद्दुक है। अल्लाह की मारिफत और पहचान नेमत है मगर उसकी मारिफत भी विलादत मुस्तफा का तसद्दुक है। हम जो कुछ हैं सब कुछ नेमत है मगर हमारा होना भी विलादत मुस्तफा का तसद्दुक है। आओ हुजूर के मिलाद की रात ये अहद करें कि इस सीने हुजूर के इश्क के साथ मामूर हो जाए। सीरत इसलिए मनाई जाती है कि लोगों के दिलों में इत्तेबाए रसूल का जज्बा पैदा हो, पैरवी करने का जज्बा पैदा हो, और मीलाद इसलिए मनाया जाता है कि दिलों और सीनों में मुस्तफा के इश्क और अदब का जज्बा पैदा हो। सीरत इत्तेबा देती है, मीलाद मोहब्बत मुस्तफा इश्क मुस्तफा और अदब मुस्तफा देता है। लोगों इत्तेबा में कमी रह गई, अमल में कमी रह गई तो बंदा खारिज ईमान नहीं होता। अगर कोई चोर हुआ चोर होगा फासिक होगा पर काफिर न होगा, डाकू फासिक होगा पर काफिर न होगा, जानी शराबी फासिक होगा जहन्नुम जाएगा मगर काफिर न होगा, कातिल फासिक को फाजिर होगा दोजख में जाएगा मगर काफिर न होगा। लोगों इत्तेबा में कमी रह गई, अमल खराब हो गए, फिस्क फुजूर हो गया, याद रख लो बंदा दोजख तक जा सकता है मगर अल्लाह पाक उसे इस्लाम से खारिज करार नहीं देता। एक तरफ अमल सालिह सीरत मुस्तफा की इत्तेबा अगर छूट जाए कुछ भी ना बचे, सिर्फ कलमा बचेगा, अमल का कुछ ना बचे, अमल का कुछ ना बचे, सिर्फ कलमा बच जाए बंदा इस्लाम से खारिज नहीं होता। और उसके बरक्स इधर मुस्तफा की मोहब्बत और अदब वो निकल जाए तो बंदा इस्लाम से खारिज, अमल में से कुछ पल्ले न हो दोजख की मुद्दत गुजार के बिलाखिर जन्नत जाए, अमल साले में से कुछ पल्ले न हो दोजख की सजा काट काट बिलाखिर जन्नत जाएगा। और खुदा की कसम अगर मोहब्बत और अदब मुस्तफा निकल गया दोजख में रहेगा कभी जन्नत न जाएगा। इसलिए अगर ईमान को मजबूत और मुस्तहकम करना चाहते हो तो अपने अंदर आकाए दो जहां की मोहब्बत और आकाए दो जहां के अदब चराग को रोशन कर लो। जवानों बेटों बेटियों माओ बहनों भाइयों बुजुर्गों पैगाम दे रहा हूं, कायर कयामत के दिन हुजूर से मुहब्बत करने वाले, हुजूर के इश्क में बगल लेने वाले, हुजूर के अदब में रहने वाले कयामत के दिन उनके चेहरों पर शानों पर नूर होगा, हुजूर की कुर्बत में होंगे। सहाबा कराम की अजमत का राज ये था उनके अमल इश्क और अदब मुस्तफा के ताबे होंगे, जिसका नाम मोहम्मद रख देते। बंदा जैसा भी होता सहाबा फकत नाम मोहब्बत की वजह से उस शख्स की ताज़ीम करते। हुजूर ने फरमाया अपने बेटे का नाम मोहम्मद रखो, अगर तुम्हारे बेटे का नाम मोहम्मद रखो तो वो आए तो उसके लिए जगह छोड़ दिया,
इज्जत से बसाया था। अरे अमल उसका जैसा भी हो, ना मोहम्मद हो तो उसकी इज्जत है, ना मोहम्मद हो तो उसकी इज्जत है। कयामत का दिन होगा, अल्लाह पाक ताजदार कायनात को आवाज देंगे, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आजा। हुजूर को बुलाया जाएगा, लफ्ज मोहम्मद का नाम सुनकर वो लोग जिनके नाम मोहम्मद हो गए हदीस में आता है, मुगालते से दौड़ के आ जाएंगे। वो समझेंगे हर शख्स मोहम्मद नाम वाला समझेगा, शायद हिसाबो किताब के लिए मुझे पुकारा गया। सारे आ जाएंगे, फरिश्ते कहेंगे तुम्हें नहीं बुलाया गया, मोहम्मद मुस्तफा को बुलाया था, वापस चले जाओ। अल्लाह पाक फरमाएगा फरिश्तों ये आ गए, इन्हें वापस न भेजो, इनका नाम काम जैसा भी था ना तुम, इनके काम जैसे भी थे ना मोहम्मद थे, मेरे महबूब मोहम्मद के नाम का नाम था। आज इन्हें वापस न भेजो, आगे भेजो, नाम की ताकीद है। हदीस पाक में आता है कयामत के दिन ना नमाजी हो रही होगी, कयामत के दिन ना जमात होगी ना नमाज होगी। हुक्म होगा हजरत बिलाल को आजान, कयामत के दिन हजरत बिलाल आजान कहेंगे। क्यों? मुहद्दिसीन फरमाते हैं सिर्फ इसलिए रब चाहेगा कि सुनूं और हर एक को सुनाऊं अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, ताकि ऐलान किया जाए कयामत के दिन नाम मोहम्मद का। लोगों मोहम्मद नाम के साथ जुड़ जाओ, मोहम्मद नाम के साथ जुड़ जाओ, मोहम्मद की जात से इश्क करो, मोहम्मद की जात का अदब करो, मोहम्मद की जात से फना हो जाओ, मोहम्मद की निस्बत में गुम हो जाओ। तुमने देखा नहीं अमल मौला अली और मुर्तजा का कि नमाज असर नहीं पड़ी, हुजूर ने उनकी गोद में सर रख के आराम फरमा लिया। नहीं पूछा कि अली नमाज पढ़ी, अगर पूछ लेते तो कहते या रसूल अल्लाह नहीं पढ़ी, ना खुद बताया कि आका अभी असर की नमाज मेरी रहती है, अगर बता देते तो हुजूर फरमाते पढ़ ले। इसलिए नहीं बताया, लालच था कि अगर हुजूर को पता चल गया असर की नमाज नहीं पढ़ी तो हुक्म देंगे पढ़ ले, कहीं ऐसा ना हो कि मैं नमाज असर पढ़ने लगूं वो किसी और की गोद का इंतखाब कर ले। इधर नमाज थी, मैं निचोड़ बता रहा हूं, निचोड़। इधर नमाज थी अली अल मुर्तजा के सामने, इधर चेहरे मुस्तफा या नमाज पढ़ लेते या गोद में चेहरे मुस्तफा रख लेते। ईमान बता रहा हूं क्या है, ईमान ये है कि अली हो अली अल मुर्तजा हो, इधर नमाज इधर मुस्तफा का चेहरा और सर गोद में रखने का मौका हो। ईमान नमाज की तरफ नहीं जाता, रुख नमाज की तरफ जाता। अली का ईमान जब नमाज और मुस्तफा का चेहरा आमने सामने आ जाए तो ईमान इधर नहीं जाता, रुख मुस्तफा की तरफ जाता। लेट गए अली ने नमाज कुर्बान कर दी, मुस्तफा सो गए, मगरिब हो गई, सूरज ग़ुरूब हो गए, जब सूरज डूबा तो उसके बाद जब वक्त था तो नहीं पूछा, जब वक्त चला गया ग़ुरूब के बाद अब मगरिब का वक्त था, मगरिब का वक्त मगरिब का था तो पूछा असर की नमाज पढ़ ली, अर्ज की आका नहीं पढ़ी, फरमाया अब कजा पढ़ ले। अली अल मुर्तजा ने चेहरे मुस्तफा को देखा कि आका नमाज कुर्बान आपके आराम पर हो और कजा पढ़ो। आका समझ गए मंशा अली, उठे अर्ज किया अल्लाहुम्मा इन्ना अलीयन काना फी ताअतिक व ताअति रसूलिक, ए अल्लाह अली तेरी और तेरे नबी की इताअत में था,
رسول کی اطاعت تو تھی کہ آرام مصطفیٰ میں نماز چھوڑ دی. اللہ کی اطاعت کیسی؟ نماز قضا ہو گئی، نماز قضا کر بیٹھے تو اطاعت خدا کیا ہوگی؟ عرض کیا تیرے اور تیرے نبی کی اطاعت میں تھا. اور اس کے بعد حدیث میں آتا ہے اور امام ابن حجر مکی نے السوائق المورکہ میں اس حدیث کی پوری تحقیق اور توثیق کی، فرمایا کہ آقا نے سورج کی طرف ہاتھ کیا، ایسے ہاتھ کیا. صحابہ کہتے ہیں خدا کی قسم ڈوبا ہوا سورج اس طرح پلٹ کر واپس آ رہا تھا جس طرح ڈوریوں سے بات کر کوئی کھینچ کے لا رہا ہے. اور ہم نے اندھیرے کے بعد ٹیلوں کی چوٹیوں پر پھر عصر کے وقت سورج کی روشنی دیکھی. یہ تو ایک منظر ہے کہ علی نے نماز مصطفیٰ کی محبت اور آرام کی خاطر، آرام لفظ بول رہا ہوں، کیا آرام کر نماز قربان کر دی. ایک طرف عمل علی مرتضی ہے. اب ایک دوسرا لطیف نقطہ بتا دوں، حدیث پاک میں آتا ہے کہ سورج جب غروب ہوتا ہے تو اللہ کے حضور سجدے میں چلا جاتا ہے. علی نے تو نماز چھوڑ دی تھی آرام مصطفیٰ پر، اور جب سورج غروب ہوتا ہے حدیث میں ہے اللہ کے حضور سجدہ کرتا ہے. بولو جب اس دن کا سورج غروب ہو گیا اور حضور نے کھینچا تو سورج کس مقام پر تھا؟ بولو اللہ کے حضور سجدے میں تھا، اللہ کے حضور سجدے میں تھا. ادھر علی ہے آرام مصطفیٰ پہ سجدہ چھوڑے بیٹھا، ادھر سورج ہے خدا کے حضور سجدے میں ہے. حضور کا ہاتھ اٹھا سورج کھینچنے کے لیے، سورج تڑپ گیا. اللہ تعالی سے پوچھتا ہوگا، پوچھا ہوگا، پوچھتا ہے مولا اب بتا میرے لیے کیا ہوگا؟ ادھر تیرا سجدہ ہے، ادھر مصطفیٰ نے بلایا ہے، کیا حکم ہے؟ رب نے کہا سورج تو نے علی کو نہیں دیکھا، مجھ سے کیا پوچھتا؟ ارے سورج تو نے علی کو نہیں دیکھا، علی نے میں مصطفیٰ کے ادب نے نماز چھوڑ دی، سجدہ ہر شام ہوتا رہے گا کیا مصطفیٰ کے مرادے پر لبیک؟ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. مرحبا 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 مرحبا. لوگو ایمان کی حقیقت عشق مصطفیٰ اور ادب مصطفیٰ ہے، اور یہ حقیقت یہ میلاد کا پیغام ہے. میلاد لوگو سنو، میں تحقیق اور ذمہ داری سے بتا رہا ہوں، اس لیے منایا جاتا ہے کہ دلوں میں مصطفیٰ کا عشق اور ادب، عظمت اور تکریم پیدا ہو. اگر عظمت نہیں تو کوئی عمل قبول نہ ہوگا، کوئی عمل قبول نہ ہوگا. سن لو میری بات، ایمان کی قبولیت کی شرط عمل نہیں ہے، ایمان کی قبولیت کی شرط عمل نہیں ہے. ایمان عمل سے پہلے بلا شرط قبول ہو جاتا ہے، ایمان عمل سے پہلے بلا شرط قبول ہو جاتا ہے، مگر عمل کی قبولیت کی شرط ایمان ہے. عمل نہ ہو ایمان تب بھی قبول، اور اگر ایمان نہ ہو تو عمل نامقبول. تو پتا چلا کہ عمل ایمان کی شرط سے قبول ہوگا. اب دیکھنا ہے کہ ایمان کیا ہے. ایمان نہ علم کا نام ہے، نہ عمل کا نام ہے، ایمان خدا کی قسم خدا کے حبیب کی محبت و ادب کا نام ہے. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی. جب تعظیم نبوت آدم کا وقت آیا تھا، اللہ نے حکم دیا تھا سجدہ کرو، ابلیس اپنے علم کے ساتھ کھڑا ہو گیا تھا،
انا خیر منہ علم کی دلیل دی تھی, علم ابلیس کو لے لیا, علم نے ابلیس کو شیطان بنا دیا, علم ابلیس کا ایمان بچا, بولیے ابلیس کا ایمان بچا, بھائی بولو, نہیں سکا, وہ جو علم کے ساتھ تھا برباد ہو گیا. ادھر پھر اللہ نے فرشتوں سے پوچھا, تم بتاؤ, انہوں نے علم کے چراغ کو بجھا دیا, ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو گئے, کہنے لگے لا علم لنا, مولا ہمیں کوئی علم نہیں, ہمیں کوئی علم نہیں ہے. ابلیس علم پر کھڑا ہوا, برباد ہو گیا. شیطانوں نے, فرشتوں نے علم چھوڑ, ادب اپنا لیا, علم چھوڑ دیا, ادب اپنا دیا. فرشتوں کو ادب نے مقرر کر دیا, شیطان کو علم نے مردود بنا دیا. لوگوں, ایمان علم سے نہیں آتا, ایمان ادب سے, محبت سے جھک جاتا. پوچھو امام بخاری سے, مینا کا میدان ہے, حجت الوداع کے بعد عرفات سے مصطفی مینا پہنچے, خطبہ دے رہے ہیں, دوران خطبہ, صحیح بخاری میں خطبہ مینا, دوران خطبہ آقا علیہ السلام, ایک وقت آیا اور آپ فرمانے لگے, صحابہ کرام کے سوا لاکھ لوگوں کا اجتماع ہے, فرمانے لگے صحابہ سے, ایو یوم نادا, بولو آج کون سا دن ہے؟ کس کو معلوم نہیں کہ یوم نہر, قربانی دے رہے تھے, جانور ذبح کر رہے تھے, مینا میں کھڑے تھے, سب کو پتا تھا مینا میں قربانی کا دن ہے, مگر ہاتھ جوڑ دیے صحابہ نے, سوا لاکھ صحابہ, کہنے لگے حضور معلوم نہیں, آپ ہی جانے, اللہ و رسول عالم. آپ نے فرمایا ایو شہر ہذا وقالوا اللہ و رسول عالم, پوچھا آج کون سا مہینہ ہے؟ صحابہ کو پتا تھا حج کا مہینہ, حج کر رہے ہیں, احرام باندھے ہوئے, کون سا مہینہ حضور نے پوچھا؟ صحابہ کہنے لگے آقا معلوم نہیں, آپ ہی بہتر جانے کون سا مہینہ. پھر میرے مصطفیٰ نے پوچھا ایو برد ہذا, مکہ کی طرف اشارہ کر کے پوچھا ایو برد, یہ کون سا شہر ہے؟ کس کو معلوم نہیں تھا کہ شہر مکہ ہے, سامنے کعبہ ہے. صحابہ کہنے لگے اللہ و رسول و عالم, حضور معلوم نہیں, آپ ہی بہتر جانتے. کسی نے پوچھا تابعین نے صحابہ سے کہ آپ کو سب کچھ معلوم تھا, بتایا کیوں نہیں؟ صحابہ نے تمہیں معلوم تھا قربانی کا دن, حج کا مہینہ, مکہ کا شہر, جواب کیوں نہیں دیا؟ قربان جاؤ. ارے صحابہ آپ کے ایمان پر, انہوں نے ایمان کی حقیقت کو جان لیا تھا کہ حقیقت ایمان ادب محمد. انہوں نے پوچھا کیوں نہیں جواب دیا؟ صحابہ کہنے لگے اس لیے جواب نہیں دیا کہ معلوم نہیں منشا یار کیا, معلوم نہیں منشا یار. وہ کہتے ہیں خدا کی قسم ہم اگر کہتے حج کا مہینہ, مصطفیٰ کہہ دیتے نہیں محرم کا مہینہ, اس دن سے مہینہ ہم کہہ دیتے مکہ ہے, اور یار فرما دیتا نہیں خدا کی قسم مکہ شہر کا نام بدل جاتا. لوگوں جنہیں ایمان کی حقیقت معلوم تھی ان کے ادب کا عالم یہ تھا, اپنی عقلوں کے چراغ بجھا جاؤ عشق و ادب مصطفیٰ کے سامنے, خواہشوں کے چراغ بجھا دو عشق و ادب مصطفیٰ کے سامنے. امت ذلیل ہو رہی ہے, ہم در بدر ٹھوکرے کھا رہے ہیں, اٹھنے اور پھر سے جی اٹھنے کا کوئی راستہ نہیں رہا. بتا دو اور کوئی راہ نہ ہوگی, اگر پھر اپنی عزتوں کی بحالی چاہتے ہو تو وہ ترانے عشق مصطفیٰ کے پھر گاؤ جو بلال حبشی گایا گیا, ویسے کرنے والے عشق مصطفیٰ کی تپش پیدا کرو.
अपने सीनों में इश्क मुस्तफा की तपश अंगारी दांगड़ बचा लो। तुम्हारी आंखें हुजूर की मोहब्बत में पुरनम रहे, तुम्हारे दिल इश्क मुस्तफा में तड़पते रहे, तुम्हारी रूहें हुजूर के दर के साथ जुड़ी रहे, और हुजूर की हाजिरी और हुजूर की हुजूरी का सोचा करो। अरे निस्बते मोहम्मदी में फना हो जाओ, इसी निस्बते मोहम्मदी में फना हो जाने का नाम बका है। हुजूर के अदब में फना हो जाने का नाम ईमान है, और हुजूर के अमल में फना हो जाने का नाम इस्लाम है। तहरीक मिनहाजुल कुरान की यही दावत है, उठो इश्क आदत मुस्तफा की दावत लेकर, निस्बत मुस्तफा की दावत लेकर दुनिया पे छा जाओ, सब निस्बतें ठुकरा दो सैयदना सिद्दीक अकबर के उस फरमान की तरह, जिनको एक दिन उनके बेटे ने बताया, बेटे जब वो सहाबी थे, अर्ज किया अब्बा जान आपको उस दिन का एक वाकया सुनाता हूँ जब मैं काफिर था और आपके खिलाफ मैदान बद्र में मक्का की कुफर की फौज की तरफ से लड़ रहा था, वो सुनाओ। बेटे ने कहा अब्बा जान मैदान बद्र में तीन मर्तबा आपकी गर्दन मेरी तलवार की जद में आई थी, अगर चाहता तो सर कलम कर देता, मगर मैंने बाप समझ के छोड़ दिया। सैयदना सिद्दीक अकबर जलाल में आ गए, कहा बेटे तूने तो तीन मर्तबा बाप समझ के छोड़ दिया, उस खुदा की इज्जत की कसम जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है, तुम्हारी गर्दन अगर अबू बकर की तलवार की जद में एक बार आती खुदा की कसम सर कलम कर देता। बेटा समझ के कब्जे इसलिए कि जब से मोहम्मद वाला सौदा किया है सारे सौदे जब से बाजार मोहम्मद में बिके हैं सारे सौदे भूल गए, जब से निस्बत मोहम्मदी के गुलाम हुए हैं सब निस्बतें छोड़ दी हैं, और जब से हुजूर से वफादारी का ऐलान कर दिया है सारे रिश्ते तोड़ दिए। आओ उठो रिश्ते मुस्तफा को हर रिश्ते पर गालिब कर लो, निस्बते मुस्तफा को हर निस्बत पर गालिब कर लो, गुलामी मुस्तफा को अपना लो और सारी गुलामियों के बुतों को ठोकर मार कर तोड़ दो। मैं खत्म कर रहा हूं इस ऐलान पर कि ये तारीख उम्मत मुस्लिमा में इंशाअल्लाह इस्लाम का इहया करके रहेगी, दीन की तजदीद करके रहेगी। लोगों सुन लो, मैं इसलिए पैदा किया गया, इसलिए जिंदा हूं और इसलिए मर जाऊंगा कि अपने मुस्तफा का इश्क एक एक सीने में चढ़ा चढ़ा अंधेरे इश्क मुस्तफा से खत्म कर दो। उठो इश्क मुस्तफा की शमे लेकर, अदब मुस्तफा की शमे लेकर जिंदगियों में इंकलाब लाओ, दीन की तजदीद होगी, ये सदी तुम्हारी सदी है, तुमने इश्क और अदब के मुस्तफा के जरिए इल्म और मारिफत मुस्तफा के जरिए इस्लाम का इहया करना है, तजदीद दीन करनी है, ये पैगाम अगली सदी की नस्लों तक मुंतकिल करना है। ये इनकलाब 2 साल 4, 10 साल 20 साल की जिद्दोजहद से इबारत नहीं है, ये इनकलाब सदियों तक मीरास अपनी नस्लों को मुंतकिल करता जाएगा। बुनियाद रखी है, इस बुनियाद पर दीवारें कायम की हैं, बढ़ते जाओ, बस हिम्मत न होना, मायूस न होना, फतह नुसरत उतरेगी तुम्हारे कदमों में आएगी अगर तुम हम वक्त मुस्तफा के कदमों
जबीनों को सजदों की लज्जत दो। अल्लाह के हुजूर दस्त बस्ता रोने के हाल में खड़ा होना सीखो। दिलों को उसकी डोरी हुजूर के गुंबद और हुजूर की जुल्फों से जोड़ दो। हर वक्त हुजूर की याद में रहा करो, हर वक्त हुजूर की धुन में रहा करो, हर वक्त हुजूर के ख्याल में रहा करो, हुजूर के ध्यान में रहा करो। उठो बैठो चलो फिरो जियो मरो मुस्तफा के लिए, मुस्तफा में, मुस्तफा की खातिर, मुस्तफा की तरफ। अल्लाह तबारक व तआला मिलाद के इस पैगाम को आपके दिलो दिमाग में रासिख करते रासिख करते और बड़े से बड़े मार्कों के लिए कुर्बानियां देना सीखो। वक्त की कुर्बानी, माल की कुर्बानी, जान की कुर्बानी, तिजारत और कारोबार की कुर्बानी, रिश्तों की कुर्बानी, सब कुछ कुर्बान कर दो। किसके लिए? जिसे मुस्तफा कहते हैं और जो मुस्तफा का पैगाम है हुजूर को मनाने के लिए। अल्लाह पाक इस मिलाद की रात और मिलाद की सुबह कबूल करे। बाअदब खड़े हो जाना, बाअदब हुजूर की बारगाह में सलाम होगा। अलैना इल्लल बला मुस्तफा जाने रहमत पेला सलाम, मुस्तफा जाने रहमत।